हेलो वीवर्स, आज और एक वीडियो लेके आया हूँ जो कि देख रहे हैं आप द बोल्ड टाइगर राजकुमार। आप इसको सही में अगर देखना है तो इसको आपकी आंखों से देखिए इस जू में आके, जो कि गोरेवाड़ा नागपुर काटोल रोड पे आता है। और सच में अगर आपको इसको देखना है तो ज़रूर विजिट कीजिए गोरेवाड़ा टाइगर रिजर्व में। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक और एक सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। चलिए बैठ जाओ, दोनों टाइगर मिल गए हमें।